हेलो दोस्तों, एलके इलेक्ट्रॉनिक शॉप में स्वागत है आपका। तो देखिए, हमारे पास आज डेट इंडक्शन का बोर्ड आया था जो कि कहीं पे और रिपेयर हुआ था, लेकिन हमारे पास आने के बाद देखिए उसने हमें डिस्प्ले पैनल नहीं दिया था। तो हम इसको क्या कर दिया, विदाउट डिस्प्ले पैनल का हम इसको रिपेयर कर लिए हैं। तो अभी हम चेक करवा देते हैं। तो यहाँ पे हम सीरीज लाइट का ये देखिए वायर है, ठीक है, और यहाँ पे हम लाइन इन कर रहे हैं और साउंड भी सुनिएगा। देखिए यहाँ पे मेरा ओके हो गया है बोर्ड।